कैसे चला रहे तुम चला कैसे रहे हो? कैसे तुम जाएगा भाई? रोज चलाता हूं मैं। भाई रिकॉर्ड हुआ है सब। भाई कैसे चला रहा है? कैसे चला रहा है? अब ये क्या कर रहा है भाई? ये क्या कर रहा है भाई? हेलो कॉल करोगे आप? ये क्या कर रहे हो? अरे तुम्हारा वो है क्या? फोन ही है जो तुम भाग रही हो? इसे हल्का टूटा है वो पूरा फोन की बात है। तेरा बाप दिखाइए। अरे हो जाएगा दिखा रहा है पैसे भाई। लाख 4,000 मेरे पास है भाई। 4,000 का तो फोन भाई, 4,000 का फोन है भाई। तू मेरे को फोन लाके दे दे। ऐसा कर भाई, काम छोड़ो। गलती होगी, माफ कर दे। अब गलती हो गई मैडम। आप कैसे आपको गलती लग रही है? आप कॉलेज घर में नहीं होगा? माफ कर दीजिए।